अगर आपको खुश्क खांसी है और आप ये 4 गलतियां कर रहे हैं तो जान लीजिए आपकी खुश्क खांसी, जिसको 2 से 3 दिन के अंदर ठीक हो जाना चाहिए, वो 10 से 12 दिन, 2 हफ्ते से भी ज़्यादा ले सकती है। ये कौन सी मिस्टेक्स हैं, कौन सी गलतियां हैं जो हम कर रहे हैं? पहली गलती, अगर सुबह खाली पेट निहार मुंह चाय पी ली तो समझ लें आपकी खुश्क खांसी जल्दी ठीक नहीं होगी। वजह इसकी यह है कि चाय पीने से मैदे में तेजाबियत ज़्यादा होती है, उससे गर्ड हो सकता है, गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स। मैदे का एसिड ऊपर खुराक वाली नाली और इवन गले तक भी पहुंच सकता है, जिससे इरिटेशन बढ़ सकती है और खांसी का दौरानिया भी बढ़ सकता है। दूसरी मिस्टेक, पानी कम पीना। 90% लोग ये गलती करते हैं कि उनको ड्राई कफ है, खांसी है, तो पानी कम पीते हैं। पानी जितना ज्यादा पिएंगे, वायरल इन्फेक्शन है, उतनी जल्दी आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। तो पानी का मुनासिब इस्तेमाल कीजिए ताकि आपकी ड्राई कफ लंबे अरसे तक ना चले। तीसरी और अहम गलती, जैसे ही खांसी शुरू हुई साथ ही एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल कर लिया। ना कोई बुखार था, ना एंटीबायोटिक की जरूरत थी, तो एंटीबायोटिक का इस्तेमाल खुश्क खांसी को ठीक नहीं करेगा, बल्कि बाज़ औक़ात इसका ड्यूरेशन, दौरानिया बढ़ा सकता है। चौथी मिस्टेक, ड्राई स्नैक्स का इस्तेमाल करना, चिप्स, पापड़ी, निमको का इस्तेमाल करना। इन चीज़ों से भी आपकी ड्राई कफ ठीक नहीं होगी, बल्कि उसका ड्यूरेशन भी बढ़ सकता है। तो भाई, इस खुश्क खांसी को ठीक करने का हल क्या होना चाहिए? हल बहुत आसान, घर पे खुद कीजिए। नीम गर्म पानी लें, आधा चम्मच उसके अंदर शहद डाल दें और उसमें सिर्फ एक छोटा सा पीस अदरक का डाल दें। इसका बना हुआ कहवा आप दिन में 2 से 3 बार इस्तेमाल करें, बगैर एंटीबायोटिक, बगैर दवाइयों के। खुश्क खांसी इंशाल्लाह ताला ठीक हो जाएगी। वीडियो अच्छे लगे लाइक लाजमी करें, दूसरों के साथ शेयर लाजमी करें ताकि खैर सब तक जाए। दुआओं में याद रखें। अल्लाह।